हे एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल्स प्रिया मेक्स ब्यूटी। और मैं हूँ प्रिया। कैसे हो आप लोग? होप अब सभी लोग अच्छे हो और मैं भी एकदम ठीक हूँ। तो आज का वीडियो है स्नीजिंग चैलेंज। मतलब ये वीडियो लेकर मेरा वीडियो थर्ड होगा, मतलब थर्ड पार्ट होगा। तो पहले मैं 2 वीडियो और कर चुकी हूँ, आप जाके चेक कर सकते हो। तो स्नीजिंग के लिए बहुत लोगों ने बहुत अलग अलग तरीके से स्नीजिंग करने के लिए बोला, जो कि है ग्रीन चिली स्नीजिंग एंड रेड चिली स्नीजिंग, और कुछ लोग तो बोला चिली पाउडर से स्नीजिंग, और एक बोला चिकनी। मतलब क्या होते हैं मुझे मालूम नहीं, मतलब वो चिकनी पाउडर क्या बोलते हैं तो उससे मुझे स्नीजिंग करने के लिए बोला। तो उन्होंने बोला मुझे वो फ्लिपकार्ट से ख़रीदने के लिए। तो मैंने बोला ठीक है, लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद मैं वो चीज़ ख़रीद कर स्नीजिंग चैलेंज में लेकर आऊँगी। तो आज मैं ऐसे ही कुछ पेपर का जो टुकड़ा होते हैं, पेपर की टुकड़ों में ऐसे फोल्ड करूँगी और उससे मैं स्नीजिंग करूँगी। और स्नीजिंग करने के बाद और एक इंटरेस्टिंग चीज़ है जो कि है ब्लोइंग। मतलब ब्लोइंग के लिए मेरे नाक पर कोई कुछ भी नहीं है, देख सकते हो कुछ भी नहीं है। तो ऐसे ही देखती हूँ, स्नीजिंग करने के बाद शायद होगा। तो चलो आज के लिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और एक बात, मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स करना, और अगर कोई मेरे चैनल पर नहीं आए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को प्रेस करके रखना, ताकि मेरी सारी की सारी वीडियो अब तक मिलते रहे। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। और बहुत सारा प्यार और सब्सक्राइब करना है। मतलब आप लोग की जो प्यार और सपोर्ट है वो मुझे रास्ता दिखाने का देगा। तो चलो इसको बनाती हूँ। देख सकते हो इसको मैं कैसे बना रही हूँ। तो आप लोगों से कोई लोग बोलते हो ये जो मेरा रिंग है आप लोगों की बहुत पसंद है, तो ये सिंपल सा रिंग है। मतलब मुझे उतना हैवी रिंग नहीं है। तो उसने बोल रहा है ये जो बड़ा वाला रिंग होता है ना, वो पहन के वीडियो बनाने के लिए। तो मैं बोल देती हूँ मेरे पास उतना बड़ा रिंग नहीं है, जब मैं परचेस करूँगी तब मैं वीडियो बना लूँगी। तो चलो देखते हैं कैसा होता है। आज स्नीजिंग आते हैं कि नहीं। मतलब मैं जब भी स्नीजिंग का वीडियो बनाती हूँ ना, तब स्नीजिंग बिल्कुल आती नहीं, और जब मैं ऐसे ही करती हूँ, ऐसे ही कुछ ऐसे करती हूँ तो हो जाता है। देखती हूँ आज होते हैं कि नहीं। इसको खोलना पड़ेगा। आज भी नहीं आया, मतलब आज भी नहीं होगा शायद।
आज आ गया एकदम से, आते हो बार बार आते हैं। चला गया। बाप रे, मतलब इतना आ रही है। आज तो बार बार आ रही है यार। आंसू आ गया।
भीग गया। और नहीं, बहुत ज़्यादा हो गया। और अभी मैं आप लोगों को ब्लोइंग करके दिखाऊंगी। ये जो हैंकी ली हूँ मैं, बाप रे, आज तो एकदम मतलब इतना स्नीजिंग हुआ। मैं पहले इतना स्नीजिंग किया नहीं, मतलब फास्ट में तो चल रहा था, एक दो मिनट के बाद हो रही थी, बट लास्ट में जो स्नीजिंग हो रहा था आ रही थी। मैं जब भी नोज़ के अंदर उस कागज़ को घुसा रही हूँ तो उसके बाद आ रही है। मुझे अभी पता चल गया कहाँ से, मतलब वो कागज़ कहाँ से टच करने से स्नीजिंग आती है। तो मैं वहाँ से ही बार बार टच कर रहा था नोज़ के अंदर, एकदम यहाँ पर कुछ पॉइंट्स है, मतलब यहाँ पर कुछ है। तो इसके अंदर जब मैंने ऐसे घुसा रहा था तो यहाँ पर अंदर यहाँ पर कुछ है जो यहाँ तक लगने से स्नीजिंग होता है। मुझे पता चल गया किसके ऊपर टच करने से स्नीजिंग होता है, इसलिए शायद लास्ट में बार मतलब बहुत जल्द ही स्नीजिंग हो रहा था, तो मैं उस जगह पर बार बार टच कर रहा था इसलिए। तो कैसा लगा आज का वीडियो? आज की मैंने जो पहले 2 वीडियो बनाई है उसमें तो बिल्कुल भी स्नीजिंग नहीं हुआ, मतलब 1 या 2 स्नीजिंग होने के बाद एकदम नहीं आते हैं, बट आज तो मैंने ही स्टॉप कर दिया। मतलब मैं और भी करती तो और भी स्नीजिंग होता, तो मैंने स्टॉप किया। मतलब मुझे जो बहुत ही मतलब कुछ अलग अलग फील हो रहा था, मतलब कुछ जुकाम जैसा हो रहा था, इसलिए। तो चलो, आज का वीडियो कैसी लगी तो ज़रूर कमेंट करके बताना, और आगे मेरे से क्या देखना चाहते हो वो भी कमेंट करके बताना। और फिर मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए ऑल टाइम स्माइल करते रहिए और देखते रहिए मेरे चैनल। और अगर कोई मेरे चैनल पर नहीं आए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को प्रेस करके रखना, ताकि मेरी सारी की सारी वीडियो अब तक मिलते रहे। तो चलो, ओके, टेक केयर, बाय बाय।